वाह। जिन आंखों में डूबो, जिस दिल में भी उतरो, मेरी तलब आवाज न देगी। लेकिन जब मेरी चाहत और मेरी ख्वाहिश की लौ इतनी तेज और इतनी ऊंची हो जाए, जब दिल रो दे तब लौट आना। वाह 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 वाह। ऐसी ही मजेदार शायरी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।